गुड मॉर्निंग इंदौर। आई एम डॉक्टर आशुतोष निगम। वेलकम टू माय चैनल डॉक्टर निगम पेट्स क्लिनिक। आज हम बात करने वाले हैं कि जो डॉग्स होते हैं वो इतना ज़्यादा बीमारियों से सफ़र क्यों करते हैं। जैसे कि फंगल इन्फेक्शन जो होता है, हम कैसे उसको दूर कर सकते हैं, क्या क्या तरीके हैं उनको दूर करने के, उसके रीज़न क्या क्या हैं और कब हमको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, कब नहीं जाना चाहिए। तो आप मेरी डॉक्टर निगम पेट्स क्लिनिक के नाम से 2 ब्रांचें हैं इंदौर में। एक आपका गीता भवन तिरुपति नगर और एक है आपका मांगलिया। तो दोनों पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। सुबह 9 बजे से लेकर शाम के 9 बजे तक ट्रीटमेंट अवेलेबल है। तो आज हम बात करते हैं जो डॉग्स में होने वाले इन्फेक्शन के बारे में। जैसे ही सर्दियाँ चालू होती हैं, जैसे ही बरसात चालू होती है, जैसे गर्मी चालू होती है, जब भी एक मौसम दूसरे मौसम में कन्वर्ट होता है, जब भी मौसम बदलता है, तो कुछ बीमारियाँ जो होती हैं वो प्रोन हो जाती हैं। इसमें एक बारिश का जो सीज़न चल रहा है उसमें एक सबसे बड़ी बीमारी है फंगल का इन्फेक्शन। तो जब बारिश में हम फंगल का इन्फेक्शन होता है तो डॉग जो है ईचिंग करते हैं, सीवियर ईचिंग होती है डॉग्स में, और हमें ऐसा लगता है कि क्या हो गया है। डॉग पूरे दिन अपने बॉडी पे, बैक साइड पे, फ्रंट साइड पे ईच करते रहते हैं, जैसे कि वो खुद परेशान होते हैं। और जब वो किसी सरफेस, जैसे कि आजकल हमारे डोमेस्टिक डॉग्स हैं सब घर के अंदर रहते हैं, तो जैसे सोफ़े पे हैं या फिर बेड पे हैं, तो जहाँ भी वो लेटेंगे उसके स्पोर्स जो ग्रेन्यूल्स होते हैं वो झड़ते हैं वहाँ से। और फिर जब कोई ह्यूमन कांटेक्ट में आता है, बिकॉज जो फंगल का इन्फेक्शन है वो एक जेनेटिक डिसीज़ है और वो सब में फैलता है, वो ह्यूमन्स में भी ट्रांसमिसिबल है वेरी ईज़िली फॉर्म पे। तो इसलिए हमको पता होना चाहिए कि जब डॉग में ईचिंग है तो हमको दिखाना ही दिखाना है, क्योंकि यदि डॉग में ईचिंग को हम ख़त्म नहीं करेंगे तो ये ईचिंग जो है हमारी बॉडी में पहुंच जाएगी। हमारी फैमिली में बच्चे होते हैं वो बहुत ईज़िली जो है डॉग के इन्फेक्शन से सर्वाइव कर जाते हैं। इसलिए सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट क्या है कि हम कैसे इस इन्फेक्शन को ख़त्म करें। तो जैसे ही ईचिंग चालू होती है, आप सबसे पहले देखिए कि उसमें कैसा ईचिंग कंटिन्यू कर रहा है क्या। यदि सिंपल ईचिंग है तो कुछ टैबलेट्स हैं, जैसे कि टैबलेट एलएरिड, ये आप देख लीजिए। यदि इसके बाद भी ईचिंग 1-2 दिन के लिए, 1 to 2 डेज़ के लिए, इसके बाद भी ईचिंग शांत नहीं होती है तो हमें डॉक्टर के पास जाना ही जाना है। क्योंकि यदि हमारा इन्फेक्शन बढ़ेगा, हम इन्फेक्शन को बढ़ा के रखेंगे तो वो चीज़ फिर कभी कम नहीं होने वाली है। तो ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखिए कि जब भी इन्फेक्शन बढ़ेगा, यदि बॉडी में पैचेस होते हैं, बॉडी में डिफरेंट टाइप के आपके जैसे पिंक डॉट दिखते हैं या फिर हेयर फॉल होता है और ईचिंग ज़बरदस्त होती है, तो आप डॉक्टर के पास पहुंचिए। मुझसे कांटेक्ट करने के लिए आप ये जिस पे आप ये सब चीज़ें देख रहे हैं जिस चैनल पे, उस पर आपको पूरी कांटेक्ट की डिटेल दी हुई है। अदरवाइज़ मेरा नंबर है 7415651423। इस पर डायरेक्ट लगा के आप बात कर सकते हैं। अपॉइंटमेंट लेके आइए, मोस्ट वेलकम, और आके दिखाइए। नमस्कार।